कौन है? मैं हूँ खांसी। बता के तो आते, ये कोई टाइम है आने का? खांसी का कोई टाइम नहीं होता मैडम, मैं कभी भी आ सकती हूँ। अब आप कौन है? मैं हूँ इंट्रा लाइफ का टॉक्स कफ सिरप। चल भाग यहाँ से। झट से। खांसी के लिए सबका विश्वास, इंट्रा लाइफ का टॉक्स कफ सिरप एंड टॉक्स कफ एसटी सॉफ्ट जेल्स।